जैसे कि आप देख रहे हैं ये गोदरेज के इन्वर्टर एसी है 2 टन का। और इस एसी में कंप्लेन है कस्टमर का कि मेरा रूम बिल्कुल भी ठंडा नहीं हो रहा है। एसी चल रहा है लेकिन कमरा को बिल्कुल भी ठंडा नहीं कर रहा। तो हम जब जाके चेक किए तो फ्लेयर नेट का सामने से लीकेज था। आप देखिए हम फ्लेयर नेट बना रहे हैं। फ्लेयर नेट को अच्छा तरीक़ा से बनाने के बाद में हम इसको वैक्यूम करें। आप देख सकते हैं हम अभी वैक्यूम कर रहे हैं। वैक्यूम करने के बाद इसमें गैस डालेंगे। गैस इसमें R410 लगेगा। अब देखिए कूलिंग ज़बरदस्त हो रहा। कस्टमर मेरे काम से बिल्कुल सेटिस्फाई हुए, बिल्कुल खुश है।